अभी हम डोमिनर 400 का एंड होंडा CB350 का एग्जॉस्ट चेक करेंगे एंड दोनों का देखेंगे किसका कितना अच्छा है। एंड आप कमेंट में बोल सकते हैं कौन सा एग्जॉस्ट ज़्यादा अच्छा साउंड करता है। तो पहले हम डोमिनर का चेक करते हैं, देखते हैं इसका एग्जॉस्ट कैसा है जब हम इग्निशन ऑन करते हैं। अभी हम थोड़ा रेस देंगे। तो आप बता सकते हैं आपको ये पसंद आया। एंड अभी हम CB350 का एग्जॉस्ट नोट चेक करेंगे एंड कंपेयर करेंगे दोनों में से कौन सा अच्छा है। तो ये है इसका कोल्ड स्टार्ट, अभी ऑन किया है एंड विदाउट रेस दिए हुए इसका साउंड ऐसा आता है। तो एंड ये है इसका करने के बाद। तो प्लीज़ कमेंट करके बोलिए कौन सा नोट दोनों में से अच्छा है और आपको कौन सा पसंद आया। ये आपको हेल्प करेगा पता करने में कौन सी बाइक आपको लेनी चाहिए। दोनों ही बाइक अपने कैटेगरी की सबसे अच्छी बाइक में से है। तो थैंक यू गाइस।